बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ समरीन और आप देख रहे हैं समरीन इन द किचन। जी, आज मैं आप लोगों के साथ सिर्फ़ और सिर्फ 1 मिनट में बनने वाला चॉकलेट मग केक की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बिना टाइम वेस्ट किए चलिए इसे बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमने 1 अदद टी वाला कप ले लेना है। रेगुलर साइज़ का ये कप है जी। अब मैं इसी कप में ऐड करी हूँ 2 टेबलस्पून चीनी। शुगर पाउडर ले लें या रेगुलर शुगर ले लें। बहुत ज़्यादा हमें बर्तन गंदे करने की ज़रूरत भी नहीं है इसमें जी। अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। कुकिंग ऑयल ऐड करी हूँ 1 टेबलस्पून, 1 खाने वाला चम्मच। और इसे जस्ट हमने मिक्स कर लेना है चंद सेकंड के लिए। देखिए चंद सेकंड ही मैंने इसे मिक्स किया है और ये इस तरह सा क्रीमी सा वाइटिश सा हो गया है। इस केक को बनाने के लिए आपको घंटों दरकार बिल्कुल भी नहीं है, ना ही बहुत ज़्यादा मैस क्रिएट होगा। जस्ट आपने सारे इंग्रेडिएंट्स इसी कप में मिक्स करने हैं और इसी में ही हमने इसे बेक कर लेना है। ना गैस का झंझट है और ना ही इसके लिए हमें बेकिंग वाला ओवन चाहिए जी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मैदा। 5 खाने वाले चम्मच ऐड किए हैं और 1 टीस्पून ऐड किया है कोको पाउडर। छोटी चाय वाले चम्मच नाप के आप इसमें ऐड कर लीजिएगा चॉकलेट पाउडर। और बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे हम इसमें 1/4 चाय का चम्मच और आधी चुटकी बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। और अब हम इसमें रूम टेम्परेचर दूध ऐड कर लेंगे और इसे बनाने के लिए हमें महंगे अंडों की ज़रूरत भी बिल्कुल भी नहीं है। ये दूध ऐड कर रही हूँ मैं 5 टेबलस्पून, 5 खाने वाले चम्मच। इसमें जितनी भी मेजरमेंट मैंने की है आप लोग खाने वाला चावल खाने वाला जो चम्मच है उससे भी कर सकते हैं जी। बस जस्ट हमने इसे मिक्स कर लेना है और एक ही डायरेक्शन में आपने मिक्सर को चलाना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है जी। इसकी जो कंसिस्टेंसी है थोड़ी सी रनिंग कंसिस्टेंसी होगी। अगर आप ज़्यादा मग केक बनाना चाहते हैं तो आपने रेसिपी को डबल ट्रिपल कर लेना है जी। फ्रेंड बस हम इसे आप रख देंगे ऐसे ही माइक्रोवेव में, जिसे मैंने बिल्कुल प्री हीट नहीं किया, ऑफ है। इसे रखने के बाद हम इसे ऑन करेंगे जी। ये मेरा बेकिंग वाला ओवन नहीं है, माइक्रोवेव है, ध्यान है। बस इसमें हम इसे रख देंगे और इसे करेंगे क्लोज और रन कर देंगे और सिर्फ 1 मिनट के लिए इसे मैं हाई फ्लेम पे बेक कर रही हूँ। 1 मिनट में ये बेहतरीन सा बेक हो जाएगा। अगर आपको थोड़ी बहुत कसर लगे तो आप 30 सेकंड और लगा लीजिएगा जी। ये रेसिपी स्पेशली उनके लिए है जिनको आधी रात को क्रेविंग्स होती हैं और दिल करता है कुछ मीठा खाने को, क्योंकि सर्दी का मौसम है और इस मौसम में डिज़र्ट्स वगैरह बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। या जो स्टूडेंट्स हैं जो देर तक जागते हैं, स्टडी करते हैं, तो उनको फिर भूख लग जाती है, तो आप फटाफट से इस तरह से इसको बना के इंजॉय कर सकते हैं। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ मिल्क चॉकलेट, थोड़ी सी लेके उसे मेल्ट करके मैंने ऐड कर लिया था, क्योंकि ये मैं बना रही हूँ अपनी बेटी के लिए। और मैंने भी इसे बनाया है रात के 12 बजे और वो बहुत ज़्यादा ज़िद कर रही थी, मम्मी मुझे अभी केक चाहिए। तो मैंने फटाफट से ये वाली रेसिपी बनाई और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे इसके रिज़ल्ट्स मिले, आप लोगों के सामने हैं। एकदम परफेक्ट बन के रेडी हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बेटी को बहुत ज़्यादा पसंद आया था। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, प्यारे प्यारे कमेंट कीजिएगा। मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।